मेरे भाई, जिस घर में मर्द से ज्यादा औरत की आवाज सुनाई दे उस घर में कभी भी सुकून चैन नहीं आ सकती। देखिए यार इस वीडियो को, फिर कमेंट करके जरूर बताना मैंने सही कहा या नहीं। यार सुनो ना, मुझे ना काफी भूख लग रही है, कुछ खाने के लिए बना दो। खाने के लिए बना दो? मैं क्या इस घर की नौकर लगी हुई हूँ? खुद बना लो जाके। और वैसे भी वो वेट कर रही है बाहर, मैं उनको चावल देने जा रही हूँ। यार मुझे कहाँ आता है कुछ बनाना, बना दो ना, बहुत भूख लग रही है आज। तुम्हें कुछ आता ही कहाँ है ना, तुम्हें काम करना आता, घर में पड़े रहते हो, जॉब भी तुमसे हो कहाँ रही है, और घर का काम भी नहीं आता तुमसे। अरे कुछ तो करो, कब तक नल्ले बैठे रहोगे? जाओ खुद जाके बना लो, और नहीं आता ना तो सीख लो। ये लीजिए। धन्यवाद बहन, सदा खुश रहो, अखंड सौभाग्यवती भव। मैं खुश कैसे रहूं? मेरे घर में रोज लड़ाइयाँ होती हैं। अगर कोई उपाय हो इस चीज को ठीक करने का तो आप मुझे बताइए ना, मैं वो उपाय करने के लिए तैयार हूँ। मुझे अपने घर में खुशी चाहिए। देखो बहन, अगर तुम्हें अपने घर में सुख, समृद्धि और शांति चाहिए तो तुम्हें अपने व्यवहार में परिवर्तन लाना होगा। अगर तुम अपने घर में अच्छा व्यवहार रखोगी, सबसे अच्छे से बात करोगी, तो तुम्हारे इस घर में सुख, समृद्धि और शांति बनी रहेगी। देखो बहन, लाइक शेयर जरूर करना यार, अपने दोस्तों में शेयर जरूर करो, भाई को सपोर्ट जरूर करो यार।